हेलो गाइस, मेरा नाम है सत्यम और मैं हूँ एक क्रेन और ऑपरेटर। सुबह उठा तो देखा कि मस्त धूप निकल आई है, तो बस जल्दी जल्दी तैयार हुआ और चल दिया अपने काम पर। सरप्राइज्ड एंड हैप्पी टोन। रास्ते में जा ही रहा था कि इतनी खूबसूरत हरियाली दिखी। भाई साहब, मज़ा ही आ गया। मैंने तुरंत अपना फ़ोन निकाला और ये प्यारा सा सीन रिकॉर्ड कर लिया। सॉफ्ट एंड केयरिंग टोन। फिर दिन भर मेहनत से काम करके जब वापस लौट रहा था तो रास्ते में एक बेचारा छोटा सा डॉगी मिल गया। देख के लगा कि बहुत भूखा है, तो मैंने उसको जल्दी से बिस्कुट खिला दिया। उसकी खुशी देख के दिल खुश हो गया। फ्रेंडली आउटरो। अगर मेरा ये छोटा सा काम आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। बाय बाय।